नाम है डेक्स रियो। और इसका कंटेंट की बात करें तो इसके अंदर भी आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। क्लोरफेनामाइन मैलिएट दिया गया है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड इसके अंदर दिया गया है। अब अगर दोस्तों इसके यूजेस की बात करें तो कब कब आप इसको दे सकते हैं, ये बहुत अच्छा काम करता है कफ में, यानी जब कभी भी बच्चों को खांसी हो रही हो, बलगम वगैरह है, तब आप इसको दे सकते हैं। स्नीजिंग यानी बच्चों को अगर छींक वगैरह की शिकायत हो रही है, एलर्जीज़ की वजह से कभी कभी छींक वगैरह आती रहती है, तभी भी आप इसको दे सकते हैं। रनी नोज़ यानी नाक बहती नाक में भी आप बच्चों को इसे बड़े आराम से दे सकते हैं।